وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل ناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون اور ہم نے اس قوم کو 12 گھرانوں میں تقسیم کر کے انہیں مستقل گروہوں کی شکل دے دی اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی جب ان کی قوم نے ان سے پانی مانگا کہ تم اپنی لاٹھی کو پتھر پر مارو پھر اس چٹان سے یکایک 12 چشمے پھوٹ نکلے اور ہر گروہ نے اپنے پانی پینے کی جگہ کو جان لیا ہم نے ان پر بادل کا سایہ کیا اور ان پر من و سلوہ اتارا کھاؤ وہ پاک چیزیں جو تم کو دیتے ہیں ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہم پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ تو خود اپنے آپ پر ظلم کر رہے تھے پھر جب ہم نے ان سے کہا کہ اس بستی میں بس جاؤ اور جہاں سے تمہارا دل چاہے وہاں سے کھاؤ اور جب جاؤ تو یہ کہتے جانا کہ معافی ہے معافی ہے اور اس کے دروازوں میں جھکے جھکے جانا تو ہم تمہاری ساری خطائیں معاف کر دیں گے کیونکہ ہم نیک رویہ رکھنے والوں کو مزید عطا کیا کرتے ہیں لیکن ان کے ظالموں نے اس بات کو بدل دیا جو ان کو سکھائی گئی تھی تو ہم نے ان کے اوپر آسمان سے عذاب نازل کیا سرزنش نازل کی اس لیے کہ وہ ظلم کر رہے وَقَطَّعْنَاهُمْ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَصْبَاطًا أُمَمًا ہم نے بنی اسرائیل کے 12 گروہوں کو 12 خاندانوں کو الگ الگ گروہوں کی شکل دے دی جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ سلسلہ بیان بنی اسرائیل کے دریا پار کرنے کے بعد نجات پانے کے بعد فرعون سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب توریت عطا فرمائی قانون ان کو عطا کیا چونکہ ایک باقاعدہ وہ تمدن کی شکل اختیار کر گئے تھے تو تورات کی شکل میں انہیں قانون عطا کیا گیا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس پوری داستان کو بیان کر رہا ہے اور یہ بات بار بار آپ کو یاد دلانی پڑتی ہے کہ در حقیقت یہ سب ہمارے لیے سامان عبرت ہے ہمارے ہی لیے سارے درس ہیں یہ کوئی طوطا مینا نہیں ہے یہ کوئی تلسم ہوشربا کی داستان نہیں ہے قرآن کریم کوئی قصوں کی کتاب نہیں ہے بلکہ یہ زمانے کے ساتھ چلنے والی ایک کتاب ہے جو ہمیں ہماری ہدایت کے لیے نازل ہوئی ہے لوگ اس کو اس طرح سے پڑھتے ہیں جیسے کوئی قصہ ہے پرانے زمانے کا ہم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے ایک کہانی ہم پڑھ رہے ہیں وقت گزاری کے لیے تو یہ بات نہیں ہے بلکہ قرآن کتاب ہدایت ہے ایک ایک لفظ آپ کو خطاب کرتا ہے تو اس میں جہاں جہاں بھی جو جو واقعات ہیں اس میں آپ اس آئینے میں اپنے آپ کو تلاش کرتے جائیں کہ آپ کہاں کھڑے ہیں قرآن آپ سے کیا کہہ رہا ہے ہم نے ان کو 12 گھرانوں کو ان کے تقسیم کر کے 12 گروہوں کی شکل دے دی تنظیم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو تقسیم کیا تاکہ وہ اپنے کاموں کی اصلاح اور تنظیم کر سکے انہیں خاندانوں میں تقسیم کیا یعقوب علیہ السلام کے جو 12 بیٹے تھے ان کی 12 اولادیں یوسف علیہ السلام کے 2 بیٹے اور آخری بیٹے جو حضرت علامی تھے ان کی آخری بیٹے کی اولاد میں ہیں حضرت موسیٰ اور ہارون ان کو مذہبی قیادت کا مقام دیا گیا اور باقی سارے بیٹوں کے جو خاندان تھے الگ الگ وہ بنائے گئے تاکہ وہ اپنی تنظیم اپنے آپ کریں ہر ایک کے اوپر ایک نقیب مقرر کیا گیا جو نقیب ان کے حالات کو دیکھتا تھا اور ان کی مذہبی رہنمائی کرتا تھا یہ ایک دستور تھا ایک قانون بنا دیا گیا ان کی تو جیسا کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ شاید
हमारे जो बिरादरान वतन में आया है, जो कौम मूसा से चूंकि मुशाबहत है, इनके बहुत से दास्तान है। श्री कृष्ण के बारे में जो कहते हैं वो मूसा अलैहिस्सलाम की सी कहानी लगती है, समंदर में फेंका जाना, फिर दूसरे किनारे पर जाकर राजा के महल में उनका पलना, फिर लाठी उनकी जो गले में पड़ी रहती थी उसका सांप बन जाना, श्री कृष्ण के गले में सांप बनाते हैं। तो ये सारी बातें, फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के आपने इरशाद फरमाया कि हिंदुस्तान में भी मेरा एक भाई पैदा हुआ था। तो इस तरह की सारी चीजें मिलाकर ऐसा लगता है जैसे कुछ दास्तानें हैं, और फिर इनकी जो ये नॉन सेमिटिक रेसिज्म की आते हैं आर्यंस, ये कहीं ये वही तो नहीं है बनी इसराइल के बच्चे खुजे गाय, वही गाय की परस्तिश, वही सब बछड़ा परस्ती इनके अंदर, वही इनके किरदार है। तो ये जात पात का सिस्टम इन्होंने वहां से इस तरह से नकल कर लिया हो। खानदान अल्लाह ताला ने तकसीम किए थे, मजहबी क़ियादत का एक मकाम, एक खानदान अलग बनाया था जो हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम का, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आखिरी औलाद जो थी, आखिरी जो बेटे थे उनकी औलाद, वहां से इन्होंने ब्रह्मनिज्म निकाल लिया और उसके बाद इसको पूरा एक जात पात का सिस्टम इन्होंने बना दिया तमाम चीजों को। लेकिन वो तंजीम और इस्लाह के मकसद से वो 12 खानदान कायम किए गए, 12 गिरोह कायम किए गए, और वहां पर सहराए सराई के अंदर ये लोग दरिया पार करके आ गए, उस वक्त की दास्तान है। तो ये महज मैं एक अपने ख्याल को जाहिर कर रहा हूँ, कोई ये इसको आप ही ना समझेंगे कोई हरफ आखिर है, लेकिन जैसे इनकी देवमालाएं हैं कोई थी, कोई तारीखी हैसियत तो होती नहीं है, जो दिल में चाहे कह देते हैं। तो ये सारी चीजें उल्टी सीधी जैसी इन्होंने सुनी है पुरानी दास्तानों में से वो नकल कर ली है, वो सुनाते हैं, तो उसमें से गलत तौर से इसको भी इन्होंने नकल कर लिया हो, एक ख्याल में अपना जाहिर कर रहा हूँ। जात पात का सिस्टम वक़ताना हम उस नतय अशद असबातन उमामा, सहराए सनाई के अंदर ये 12 कबीले क़याम पज़ीर हैं। आजकल के मौरखीन इस बात को तस्लीम नहीं करते, आजकल के जो महक़िक़ीन हैं वो कहते हैं कि ये बयान बाइबल का और कुरान का दुरुस्त नहीं है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, इसलिए कि ये मुमकिन ही नहीं है कि 5-6 लाख आदमी एक बेआबो गया सहरा में, मिस्र से रसद का कोई इम्कान नहीं है, और उधर जनूबी और मशरिकी तरफ अमालिका आबाद है जो दुश्मन है बनी इसराइल के, और जिन पर हमला करने का हुक्म दिया जा रहा है, कहीं से कोई रसद नहीं है, तो उस रेगिस्तान में 5-6 लाख आदमियों का इस तरह से बरसों गुजार देना मुमकिन नहीं है, जहां कोई आबादी नहीं है, रसद का कोई इम्कान नहीं है। इसलिए वाकया वहां पेश नहीं आया है, बल्कि उसके लिए कोई दूसरे मकाम मुतय्यन करते हैं कि वहां पर वो वाकया पेश आया है। हालांकि जिन लोगों ने देखा है कुरान की सरजमीन अर्ज़ुल कुरान को, वो आज भी वो चट्टान पाते हैं जिसमें 12 दराने आज भी मिलती है, आज भी आप देख सकते हैं मौजूद है सहराए सिनाई में वो चट्टान जिसको कुरान करीम इशारा कर रहा है आगे चलकर के आयात में, जो उसमें 12 दराड़े हैं, 12 पानी के चश्मे जिनमें कभी बहे होंगे, वो आज तक मौजूद है चट्टान, और वो सहराए सिनाई में है, इन्हें कुरान करीम के बयान की तस्दीक करती है वो चीज। लेकिन जदीद मुवर्रिखीन चूंकि अल्लाह की कुदरत कामिला पे यकीन तो करते नहीं है, मौजजात पर उनका यकीन नहीं है कि अल्लाह ताला मौजजात भी अल्लाह की ताकत में सब कुछ है, मादी मटेरियलिस्टिक दुनिया है, इसलिए इसको मानते नहीं है, तो उसको तस्लीम नहीं करते। वहीना इला मूसा इस दस्ताह कौम हु, और जब उनकी कौम ने उनसे पानी मांगा तो हमने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, उनको वही की इशारा किया उनको, अनिज़रिब बियासाकिल हजर, तुम अपनी लाठी पत्थर पर मारो, यानी इनके लिए पानी तलाश करो। अब यहाँ जो सरसरी तौर से कुरान करीम की रहनुमाई मिल रही है हमें, वो ये कि कायद को अल्लाह ताला रहनुमाई देता है कि उसको सही मकाम का इंतखाब करना चाहिए, और अगर एक जगह वसाइल दस्तियाब न हो तो सही जगह वसाइल दस्तियाब करने चाहिए। पानी सहरा में तो कहीं मिल नहीं सकता है रेगिस्तान में, तो अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हिदायत फरमा रहा है कि पानी को वहां तलाश करना चाहिए जहां पानी मिल सकता है, यानी पथरीले इलाके, वहां पर जाओ, चट्टानों में जाओ, पथरीले इलाके में। ये बात तो साफ तौर से मिलती है, रेगिस्तान में पानी तलाश करने का हुक्म नहीं दिया जा रहा है, अनिज़रिब बियासाकिल हजर। लेकिन इसके आगे जो बात मौजजे वाली है कि लाठी उन्होंने मारी और 12 चश्मे फूट निकले, तो जदीद मुफस्सिरीन इसमें भी शक करते हैं, जो मुतजद्दिदीन जिनको कहना चाहिए जदीद के बजाय, इसमें भी शक करते हैं और कहते हैं कि असल में इस कुरान की आयत के वो माना नहीं है जो बयान किए जाते हैं। अल्लामा अहमद परवेज साहब ने इसके माना किए हैं, आसा के माना उन्होंने किए हैं जमात, कुरान करीम में कहीं इस्तेमाल हुआ है आसा जमात के माना में भी, मतलब मूसा अलैहिस्सलाम से ये कहा जा रहा है कि आप अपनी जमात को लेकर पानी की तलाश में जाएं चट्टानों में, अनिज़रिब बियासाकिल हजर, इज़रिब की जरा के माना है चलना, ये कुरान में इस्तेमाल हुआ है इस माना में, और आसा के माना जमात के हैं, लाठी मारो नहीं बल्कि जमात को लेकर के जाओ चलो ताकि पानी तलाश करो, ये माना उन्होंने गुलाम परवेज़ साहब ने किए। सरसीद ने इसके माना ये किए हैं कि लाठी से तलाश करो, पत्थर खकोड़ो, तुम अपनी लाठी पत्थरों पर मारो, खकोड़ो, इधर उधर पत्थरों को हिलाओ तो तुमको चश्मे मिल जाएंगे चट्टानों के अंदर,
अनिजरी व्यासा के हजार यानी चट्टानों के ऊपर लाठी मारो, लाठी मारने से पत्थर सरकाओगे तो चश्मे मिल जाएंगे। दोनों तफसीरों में जो जहन है वो मुअज्जजे के इनकार का जहन है, जाहिर है कि मुअज्जजे के इनकार का जहन, वाकई हर वाकई की तौजीह जो है मादी एतबार से हो जाएगा, ये जहन काम कर रहा है दोनों ही तफसीरों में। लेकिन जाहिर बात है कि आप ये तो देखें कि कुरान करीम का जो अंदाज बयान है, क्या कुरान से अल्लाह ताला से नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक बोलना नहीं आता है? वैसे उलझे हुए अल्फाज क्यों बोलता है वो कि उसके माना वाज़ेह नहीं है? साफ तौर से कुरान करीम जिस तरह से कह रहा है ये है कि अल्लाह की इनायत कामिला है, उसकी इनायत खुसूसी है बनी इसराइल के हाल, और ये मुजज़े का अमल है। लाठी का जिक्र है, लाठी वही जो सांप बनी है, वही लाठी जो मूसा इस्लाम का मुजज़ा है, वही लाठी जिसने कुलज़ुम दरिया कुलज़ुम को फाड़ा है, उसी को मारा है दरिया पर तो उसमें पानी फट गया है, उसी लाठी को पत्थर पर मारा जा रहा है, वही आसा का एक सिलसिला है। अब इसमें जमात के माना कर देना या ये कि लाठी से पत्थर ढूंढो उसमें चश्मे ढूंढो, ये एक गलत सीन है। अब इसमें सवाल तो ही पैदा हो सकता है कि भाई आखिर खास उसमें पहाड़ी रेगिस्तानी इलाके में ऐसी पहाड़ी का दस्तियाब हो जाना जिसमें के 12 चश्मे हैं, ठीक 12 खानदानों के मुताबिक, फिर उनमें पानी भी है, फिर वो इतने ही बड़े इतने ही छोटे भी हैं जितने बड़े वो खानदान है कि हर एक ने पहचान लिया कि मेरा कौन सा है, खानदानों की तादाद के मुताबिक है, तो उस रेगिस्तान में पानी का दस्तियाब होना, फिर ठीक 12 की तादाद में होना, फिर उसी बड़ाई और छोटाई के एतबार से होना, क्या ये सब कुछ मुजजा नहीं है? और जब इन सारी चीजों को आप तस्लीम कर सकते हैं तो सीधा इस बात को मानने में क्या हर्ज है कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत कामिला से उस पानी को जाहिर फरमाया। अंबिया इकराम के लिए अल्लाह के मुजजात जाहिर होते हैं, ये हमारा ईमान है। अंबिया इकराम को अल्लाह ताला मुजजात दलील सदाकत के तौर पर इस्तेमाल फरमाता है, लेकिन इस बात को याद रखें कि सिर्फ अंबिया इकराम के लिए होते हैं, हमारे लिए नहीं है। ये जो बात कही जाती है ये सब चीज अल्लाह के हाथ में है, और अगर आग जलाती तो इब्राहिम सलाम को जलाती, और अगर छुरी काटती तो इस्माइल सलाम को काटती, लिहाजा छुरी और आग में कुछ नहीं है, सब अल्लाह के हुक्म से होता है। और अगर हम यकीन अमाल पर आ जाएं तो चीजें अपने असरात खो देंगी और सब कुछ गोया हमारे लिए भी पहाड़ियों में चश्मे फूट जाएंगे, हम भी लाठी मारेंगे और पत्थरों में पानी फूट निकलेगा, हम भी लाठी मारेंगे और दरिया कुसुम के टुकड़े हो जाएंगे, एटम बमों में कीड़े पड़ जाएंगे, तोपें सड़ जाएंगी, ऐसा कभी नहीं होगा। ये अल्लाह के उसूल अंबिया के नाम के लिए है, हमारे लिए नहीं है, अंबिया के नाम के साथ खास है, और अंबिया के नाम का सिलसिला बंद हो गया है, लिहाजा ये चीज बंद हो गई है। अब जो चीज बाकी है वह तौफीक, यानी अल्लाह ताला असबाब को ऐसा मुहैया कर देता है कि थोड़े से असबाब काफी हो जाते हैं अहले हक की मदद के लिए। अल्लाह की नुसरत इस माना में होती है कि अल्लाह ताला उनके लिए शॉर्टकट ऐसा दे देता है कि छोटी सी जमात बड़ों पर गालिब आ जाती है, थोड़े से असबाब ज्यादा असबाब को हरा देते हैं, ऐसे हालात बन जाते हैं, बस इस माना में अल्लाह की मदद बाकी है। लेकिन मौजजात सादिर होने लगे हमसे ये मुमकिन नहीं, चाहे हम कितने भी नेक अमाल वाले बन जाए, चाहे हम कितने भी यकीन वाले बन जाए, क्योंकि मौजजे जो है अमाल और यकीन के नतीजे में नहीं आते हैं, मौजजे अल्लाह की अता होती है जो अंबिया इकराम को दिए जाते हैं, और ये अल्लाह ही का अमल और फेल होता है। तो इसको करेक्ट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस बात को बहुत बेढंगेपन से लोग कह देते हैं और अकीदे की इस नजाकत को मलहूज नहीं रखते, जो बात है। तो ये बात कही कि अनिजरी व्यासा के हजार, अब इसका मकसद क्या है? हम मजिसत में हुस्न था आयशत आईना, उनके लिए 12 चश्मे फूट निकले। अब हमें जो मैसेज है अभी तो मैंने आपको पूरी सूरत हाल बता दी, लेकिन ये सब है क्या, क्यों है? कद आलिमा कुल उनासी मशरबहुम, हर एक ने अपना अपना पहचान लिया चश्मा मेरा कौन सा है, वज़ल्लना अलैहिमुल ग़माम, हमने उन पर बादलों का साया कर दिया, वज़ल्लना अलैहिमुल मन्ना वसलवा, और उनके ऊपर हमने मन और सलवा नाजिल किया। तीन चीजें चाहिए सहरा में, पानी चाहिए, पानी का हमने इंतजाम किया, लाठी से चश्मे फूट, ग़िज़ा चाहिए, ग़िज़ा का हमने इंतजाम किया, मन और सलवा, मकान चाहिए, वहां मकान खेमे बन नहीं सकते हैं, हमने साया कर दिया ताकि सहरा की उस दबिश में वो मरना चाहे, तो इस तरह मकान पानी और गिजा तीनों का हमने इंतजाम किया, जो बुनियादी जरूरत की चीजें हैं उस सहरा में। ये शक्ल हुई गोया क्याम की। जदीद मुहक्किकीन कहते हैं कैसे ठहर गए सहरा में, तो ऐसे ठहर गए कि आसमान अब आलूद रहा बरसों तक सहरा का, और मन और सलवा जो है बतौर गिजा के जो है नाजिल हुआ, सलवा कुछ बटेरे थी, मन एक किस्म का गोंद था जो पेड़ों के ऊपर था, उसको वो छुड़ा लेते थे, और सलवा बटेरों को पकड़ लेते थे और उनको पका लेते थे। यानी मुअज्जिज़ात के सिलसिले में भी आप ये देखें कि अल्लाह तबारक तआला का उसूल क्या है। मुअज्जिज़े भी जो है इस तरह से सादिर होते हैं अंबिया इकराम के हाथ पर कि अगर आप चाहें तो उसकी माती तौजीह भी कर सकते हैं, और आप चाहें तो उसका इनकार भी कर सकते हैं। कभी भी मुअज्जिज़ा कतई तौर पर किसी बात को इसलिए साबित नहीं करता है कि अगर ऐसा हो जाए तो फिर तो ईमान बिल गैब की बात ही खत्म हो जाएगी,
दुनिया में हम जो आए हैं वो अनदेखे पर हम ईमान लाए, अल्लाह ने यूमिनुना बिल गैब, ईमान पर शहूद नहीं। अगर कतई तौर से अल्लाह ताला किसी बात को साबित कर दे कि मानने के ना इनकार का कोई सवाल ही ना रहे तो फिर बात ही क्या हो, फिर तो वह मजबूर कर दिया ईमान लाने पर, ऐसी बात नहीं है। लिहाजा मौजजे में एक गोशा इनकार का जरूर रहता है ताकि अगर कोई चाहे तो इनकार कर सके। तो यहाँ कोई कह सकता है कि ये मौजजा नहीं है, बादल थे इसलिए साया रहा, परिंदे आते ही हैं पेड़ों पर, परिंदे वो पकड़ लिया करते थे, पेड़ों पर गोंद था और पानी निकल आया, पत्थरों में पानी होता ही है। अब देखिए पानी रेगिस्तान में नहीं निकाला, पत्थरों में निकाला, मौजजा है हालांकि, लेकिन रेत में नहीं, कि रेत में पानी होता नहीं है, पत्थरों में तो होता है। इनकार करने वाले के लिए कहने की गुंजाइश रहे और चाहे तो उसकी माती तौजीह वो कर सके। तो कतई तौर से अगर मौजजा हो जाए कि आदमी इनकार ही ना कर सके तो फिर बात नहीं रहती है, फिर तो आदमी को मानना ही पड़ेगा, ईमान भी शहादत हो गया ये, जबकि जो मतलूब है वह ईमान बिल गैब, अनदेखे पर ईमान। अलिफ लाम मीम ज़ालिका किताबुल रैब हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, ये कुरान करीम के शुरू में वाज़ह कर दिया गया है। तो ये मौजजा है लेकिन खालिस उस पैकर में जाहिर हुआ है जो हमारा मारूफ जाना पहचाना अंदाज है कि कैसे साया हो जाता है, कैसे परिंदे आ जाते हैं और किस तरह से जो है पानी का इंतजाम अल्लाह ताला फरमाता है उनके लिए। इसको अल्लाह ताला ने जो है इसमें समझा दिया। अब इसमें सबक हमें जो मिलता है वो क्या है, ये क्या है सब? बनी इसराइल को आखिर ठहराया क्यों गया उस सहरा में और ये सारे इंतजाम क्यों किए गए हैं उनके लिए? मन आ रहा है, सलवा आ रहा है, पानी का इंतजाम हो रहा है उनके लिए, बादल उनके लिए छाए जा रहे हैं, ये सब है क्या सिस्टम? तो इसका एक जो है जो फलसफा है उसको आप समझें कि अल्लाह ताला हकीकत में बनी इसराइल की ट्रेनिंग करना चाह रहा है, उनको तरबियत देना चाहता है। एक कौम है जो गुलामी की दौर गुजार चुकी है और फिरौन के तहत रह चुकी है और फिरौनों के साथ रहते रहते उन्होंने उनके अकदार और उनकी रिवायात भी सीख ली। गाय परस्ती वहां होती थी, गाय की परस्तिश का जहन उनके अंदर आ गया है, उनकी रसूम और रिवाज लेकर आए हैं गुलाम जहनी ने उन्हें बिल्कुल तोड़ के रख दिया है। उस कौम को तरबियत देनी है, ट्रेनिंग देनी है। ट्रेनिंग देने के लिए जरूरी है कि उनको एक सख्त सहरा में, आराम पसंदी के माहौल से निकालकर एक सख्त सहरा में उन्हें अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करने की ट्रेनिंग दी जाए। जैसे फौज को बरसों तक गुड़ और चना खाना पड़ता है, एक ही खाना खा रहे हैं, गुड़ चना खाए जा रहे हैं, किस लिए? क्योंकि पता नहीं कि हमें मार्का में किस तरह के हालात पेश आ जाएं, किस तरह के हालात पेश आ जाएं। अगर हम लज्जतों के आदि बन गए, खानों के आदि बन गए, बस हम मरगूबात की तलाश में रहे तो हम कोई अपने मिशन के लिए, मकसद के लिए कोई कुर्बानी नहीं दे सकते। तो बनी इसराइल में जो खराबियां हैं बरसों की, उनको निकालने के लिए अल्लाह ताला उस सहरा इसराइल में उनकी तरबियत कर रहा है और बरसों तक एक ही खाना उनको खिलाया जा रहा है, वही मन है, वही सलवा है, वही खाना और वही पानी पी रहे हैं, मनोसलवा खा रहे हैं, ताकि अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करने की आदत पैदा हो। और भी की गई, तालूत का वाकया देखें आप, फलम्मा फसला तालूत बिजुनूदि क़ाला इन्ना अल्लाह मुब्तलीकुम बिनहर, बनी इसराइल से तालूत ने कहा अल्लाह ताला तुमको नहर में आजमाएगा, फमन शरीबा मिन्हु फलैसा मिन्नी मम्मल्लम यतअमु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इक्तरफ ग़ुरफ़तन बियदिही, जो पानी पेट भर के पिएगा उस नहर में से उसका मेरे से कोई ताल्लुक नहीं है, पेट भर के पानी नहीं पीने की इजाजत नहीं होगी, इल्ला मन इक्तरफ ग़ुरफ़तन, बस एक आध घूंट, चंद घूंट। अब बहती हुई नहर है, चंद घूंट की कैद क्यों लगाई? नहर तो बह रही है, नहर में तो कोई पानी कम नहीं हो रहा, चंद घूंट की कैद क्यों है? ये ट्रेनिंग है, तरबियत है, अपनी ख्वाहिशात और अपने जज्बात को, अपनी यानी मरगूबात को कंट्रोल करने की ताकत पैदा हो जाए उस कौम के अंदर। इसलिए चंद उसकी कैद लगाई गई कि चंद ही घूंट पी सकते हो, पेट भर के पानी नहीं पीने की इजाजत। तो ये हकीकत में ट्रेनिंग है। और चूंकि इंसान तलवुर पसंद है उसका शिकार हो जाता है, आदमी चाहता है तब्दीली हर आन में, एक खाने से, एक चीज से, एक मामूल से आदमी उकता जाता है। लेकिन जिस कौम को, जैसे फौज को ट्रेनिंग दी जाती है तो उनको इस पर आदत डाली जाती है कि तलवन पसंदी का उनका मिजाज खत्म हो जाए, घरों से दूर रखा जाता है, बीवी बच्चों से दूर रखा जाता है, एक ही गिजा देते हैं, इससे उनके किरदार मुस्तहकम होता है, उनमें हालात का मुकाबला करने की ताकत और सलाहियत पैदा होती है। तो इससे पहले कि बनी इसराइल से अर्ज मुकद्दस में जाने का वादा किया जा रहा है और उनकी हुकूमत कायम करने का वादा किया जा रहा है, उससे पहले इस कौम को तरबियत दी जा रही है ताकि वो अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करना सीखे। ये एक ट्रेनिंग है। चाहे बनी इसराइल इस ट्रेनिंग के अंदर जो है नाकाम हो जाते हैं और कहते हैं मूसा अलैहिस्सलाम से लन्नस भी डाला था वाहिद, एक खाना कब तक खाया जाए, धमसा नहीं होता, हो सकता बस वही खाना रोज, वही मन वही सलवा, वही मन वही सलवा, वही पहाड़ी चश्मे का पानी पीते पीते हम उकता गए, हमारे लिए दूसरा खाना चाहिए। तलवन पसंदी उनकी जो है वो जोर करती है, आदमी की तबीयत है, आदमी एक चीज खा नहीं सकता मुस्तकिल,
लतीफा, एक मुझे याद आया कि वो एक साहब एक साहिबा गई माहिर नफ्सियात के पास, कहने लगी हमारे शौहर जो है हमसे बड़ी मोहब्बत करते थे पहले लेकिन अब नहीं करते। इसका क्या सबूत है कि नहीं करते? तो कहने लगी मैंने पहले दिन उनको खिचड़ी बना के खिलाई, तो कहने लगी कितनी वाह क्या खिचड़ी है, बहुत उम्दा खिचड़ी है। फिर दूसरे दिन खिलाई तो कहने लगी बहुत अच्छी है, बहुत मजे की है। फिर तीसरे दिन खिलाई तो ये कहने लगे बहुत मजे की, बहुत अच्छी है, खूब। छह सात दिन तक यही कहते रहे, फिर खामोश हो गए। और पंद्रह दिन जब मैंने उनको खिचड़ी बना के खिलाई तो उन्होंने प्लेट उठा के मेरे मुंह पे मार दिया, कहने लगे ये क्या खिचड़ी खिचड़ी लगा रखी है रोज। तो गोया कि तलवन पसंदी आदमी की मिजाज में होती है। अब एक ही खाना उनको खिलाया जा रहा है बनी इसराइल को, तो कहां तक नहीं होगा? तो कहने लगे लन्नस भी डाला तामी वाहिदिन, हमसे नहीं रुका जाएगा, हमें खाना बदल दीजिए आप। साग सब्जी खीरा ककड़ी ये सब चीजें होनी चाहिए, मन और सलवा कहां बटे, कहां मन रोज खाए जाए, कुछ होना चाहिए। गोया के एक जवाब दे जाती है उनकी कुव्वत बर्दाश्त। तो मूसा अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं इहबितु मिस्रन फइन्न लकुम मा सअलतुम, जाओ कोई मिस्र तलाश कर लो, वहां तुमको खीरा ककड़ी बहुत मिल जाएगी। वही जूते चाटने की कीमत पर तुमको खीरा ककड़ी फिरौन के दरबार से मिला करता था। आज भी अगर तुम्हारी गुलाम पसंद तबीयत खीरा ककड़ी की चाह में अपने मकसद से और अपने मिशन से मुनहरिफ होना चाहती है, तुम्हें अल्लाह एक मकसद के लिए तैयार कर रहा है, तुम्हें जज्बात पर कंट्रोल करना सिखा रहा है, तुम्हें सख्त हालात में पाल रहा है। और सख्त हालात में जो कौमें पाली जाती हैं ये वही होती हैं जो अपने मरहूबात के मुकाबले में अपने नफ्स को कंट्रोल करना सीख जाए, वही मुकाबला कर सकती हैं। लेकिन तुम्हें तो लजीज खाने चाहिए, तुम्हें तो मरहूबात चाहिए, तुम्हें तो खीरा ककड़ी चाहिए। तो खीरा ककड़ी अगर तुम्हें चाहिए तो एक और मिस्र तलाश करो, कोई वही जूते चाटो किसी के जाकर बनो गुलाम किसी के निजामे बातिल के, वो तुमको खूब खीरा ककड़ी देगा, कोई कमी नहीं है। लेकिन अगर किसी मिशन के लिए जीना चाहते हो तो तुम्हें यह हौसला पैदा करना होगा कि अपनी मरहूबात से और खीरा ककड़ी से जो है अपने पंजे छुड़ा सको। फैन लकुम मा सअलतुम, ये मूसा अलैहि सलाम ने कहा उनसे। तो निजामे बातिल इस बात को अच्छी तरह जानता है कि खीरा ककड़ी जो है वो देकर हक की जो है तंजीम को और तरबियत को जो है नेस्तो नाबूद किया जा सकता है। खीरा ककड़ी पेश करता है निजामे बातिल, इसीलिए पेश करता है ताकि कौमें जो सख्त हालात में तरबियत पाती हैं उनको तरबियत देने का मौका ना मिल सके, और इसलिए जो है ये मुराद पेश की जाती है। आज क्या बात है कि तमाम हमारे बिलाद इस्लामिया में जो है माशाल्लाह खूब खीरा ककड़ी है, खाते खाते लोग थके जा रहे हैं। हर शाम सऊदी अरब के बकालों से जो सामान फेंका जाता है ड्रम के अंदर, अगर आप उठा लाएं तो पूरे हिंदुस्तान को उसे पाल सकते हैं, इतना उनके पास खाने पीने के लिए। और तमाम सामान आयुष क्यों है इस कदर वहां पर पूरे आलम इस्लाम में? इसलिए कि वो जानते हैं कि अगर इस कौम को सख्त हालात में ट्रेनिंग का मौका दिया गया तो ये तो हमारे लिए चैलेंज बन जाएगी, हमारे लिए चैलेंज बन जाएगी। इसे खीरा ककड़ी की रिश्वत देनी चाहिए, इसे ऐसा रिस्क देना चाहिए जो उसकी परवाज को कोताह कर दे। उसकी इकबाल अल्लाह इकबाल ने कहा था कि ऐतायर लाहूती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। तो अल्लाह तआला इस रिस्क से महरूम कर रहा है उनको, और एक रिस्क के ऊपर उन्हें जो है एक रिस्क उनको दे रहा है मुसलसल, और एक मकसद के लिए एक मिशन के लिए तैयार किया जा रहा है उन्हें, फिक्र मईशत से बेपरवाह किया जा रहा है। जैसे आज के दौर में अल्लाह ने पेट्रोल के जखायर दिए हैं आलम इस्लाम को, या सोना दिया है, इसकी हैसियत बिल्कुल वही है जो बनी इसराइल के लिए मन और सलवा की थी। हम दावत इस्लामी के काम में, इस्लाम को गालिब करने के काम में अल्लाह के हुजूर ये उज्र न कर सके कि हम जो है खाने कमाने में इतने मसरूफ हैं कि हमें अपने मिशन की तरफ तवज्जो देने की फुर्सत नहीं है, तो खुदा तआला ने इसलिए हमें मादी वसाइल से मालामाल किया है आलम इस्लाम को, जैसे बनी इसराइल को मन और सलवा उसने दिया था। इस तरह से तो ये है गोया, मैंने आपसे अर्ज किया था कि मौजजात तो अब नहीं है लेकिन तौफीक बाकी है। अब कोई मूसा अलैहिस्सलाम तो नहीं है जो मन्नो सलवा नाजिल कराए, लेकिन मिल्लत इस्लामिया के लिए अल्लाह की मेहरबानी शामिल हाल है। मन्नो सलवा तो नहीं लेकिन पेट्रोल और सोने की शक्ल में मौजूद है मुसलमानों के लिए। तो अल्लाह तआला गोया उनकी तरबियत कर रहा है बनी इसराइल की, ये अस्करी ट्रेनिंग उनकी गोया हो रही है उस मैदान में सख्त हालात में, उन्हें भूखा प्यासा रखकर और बकद्र जरूरत एक ही सा खाना दे करके मुस्तकिब उनके मिजाजों को इस बात का आदि बनाया जा रहा है कि अपने मिशन और अपने मकसद के लिए कुर्बानी देना सीखें, जिस बात को कंट्रोल करना सीखें। ये एक चीज है जो अल्लाह ताला फरमा रहा है। तो हमने कहा कि 12 चश्मे उसमें फूट निकले, हमने कहा बनी मूसा अलैहिस्सलाम से लाठी मारो तो उसमें 12 चश्मे फूट निकले। फम बजसत मिन हुस्न ताशत आईना कद अली में कुल्लुना सी मशरबहुम, हर एक ने जान लिया कि मुझे कहां से पानी लेना है, मेरी कितनी तादाद है, मुझे कितना बड़ा चश्मा चाहिए।
फरिश्ते ने पहचान लिया। वज़ल्लना अलैहिमुल ग़माम, और हमने उनके ऊपर अब्र छा दिए। वअंज़लना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा, और उनके ऊपर हमने मन और सलवा नाजिल किया। कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ जो हम तुमको दे रहे हैं। ये पाक है जो हम तुमको दे रहे हैं, इसको इस्तेमाल करो, ये हमने उनको ऑर्डर दिया। वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, और हम कोई जुल्म उन पर नहीं कर रहे। वमा ज़लमूना, उन्होंने हम पर कोई जुल्म नहीं किया, वो तो खुद अपने ऊपर जुल्म कर रहे थे। कौमें जब अल्लाह की बताई हुई राह से इन्हराब करती हैं, अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ती है, अल्लाह के दीन भी कुछ बिगाड़ती है, वह हकीकत में अपना ही बिगाड़ती है, अपना ही नुकसान करती है। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। वइज़ क़ीला लहुम इस्कुनू हाज़िहिल क़रिया, तो ये गोया अल्लाह ताला ने एक उसूल बयान फरमाया कि हर दौर में कौमें जब लज्जात और मरगूबात की तलाश में पड़ जाती हैं तो बर्बाद हो जाती हैं, और जब कौमें मिशन की खातिर कुर्बानी देना सीख जाती हैं, नफ्स को कंट्रोल करना सीख जाती हैं, एक एक खाने पर कंट्रोल कर सकती हैं बरसों तक, तलबन पसंदी की अपनी आदत पर काबू पा लेती हैं, तो वो नाकाबिल शिकस्त हो जाती हैं। ये उसूल अल्लाह ताला ने दिया, जिसको इकबाल अली रहमान ने कहा कि आ तुझको बताऊं मैं तकदीर उमम क्या है, शमशीर और सिना अव्वल ताऊस और रबाब आखिर। शमशीर और सिना अव्वल ताऊस और रबाब आखिर, जब कौमें ताऊस और रबाब और मरगूबात और लज्जात के चक्कर में पड़ जाती हैं, तो जाहिर है कि उस दौर में फिर वो अपने आकाओं की तरफ से फेंकी हुई हड्डियों का इंतजार करती हैं चूसने के लिए। यही होता है कि कौन हमारी हड्डी फेंकता है, इसका वो इंतजार करती है। अल्लाह ताला जो है सख्त हालात अगर किसी कौम पर डालता है अपनी इन्हीं मिल्लत इस्लामिया के ऊपर, तो उसको याद रखें कि वो खुदा का अजाब नहीं होता है। ये अजाब की तशरीह मैं आखिरी जब इसका जुमला आएगा तो उसमें इंशाल्लाह करूंगा कि अजाब का फलसफा क्या है, मजीद वजाहत मैं करूंगा आपके सामने। लेकिन ये कि जो तंग हालात होते हैं और सख्त संगलाख हालात होते हैं, ये तरबियत के लिए और ट्रेनिंग के लिए होते हैं, सिर्फ इसलिए होते हैं खुदा की नाराजगी नहीं हुआ करते। मारते हैं आप चोर को भी, मारते हैं आप अपने बेटे को भी, लेकिन दोनों में फर्क है। चोर को आप मारते हैं तहजीब के लिए, उसको अदाब देने के लिए, और अपने बच्चे को आप मारते हैं तहजीब के लिए ताकि वह अदाब सीखे, उसको शफकत में मारते हैं, चोर को आप गुस्से में मारते हैं, ये फर्क होता है। अल्लाह ताला दूसरी कौमों के ऊपर जो आफतें मुसीबतें डालता है वो ऐसा मारना होता है जैसे हम चोर को मारते हैं, डाकू को मारते हैं, और जो अपनी मिल्लत इस्लामिया पर कभी आजमाइशें आती हैं तो वो ऐसा होता है जैसे हम अपने बच्चे को जो है मारते हैं ताकि वो मुअद्दब बने और शाइस्ता बने। ये हम उसकी शफकत और मेहरबानी की वजह से उसको मारते हैं, नाराजगी की वजह से नहीं मारते। तो ये फर्क है, इसको आप महफूज रखें। तो अल्लाह ताला जो है जब कभी भी हालात डालता है मिल्लत इस्लामिया पर इस किस्म के, वो दरअसल तरबियत के लिए होते हैं। और यहाँ बनी इसराइल जो सहराए सनाई के अंदर भटकते फिर रहे हैं और पढ़े हैं खुले आसमान में और खा रहे हैं वही मनोसल वरसों तक, ये दरअसल उनको तरबियत देने का एक तरीका है। फिर अल्लाह ताला जो है उन्हें तैयार कर रहा है, और जो करीब में जो अर्ज मुकद्दस यानी अर्ज फलस्तीन है, उनके आबाजात की सरजमीन, उसे फतह करने के लिए बनी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो आखिरी खुतबा देते हैं सहराए सनाई के अंदर, उसमें वो उनको अंगीकृत करते हैं, बनी इसराइल को कहते हैं कि ऐ कौम ये जो तुम्हारी सरजमीन है इसको तुम जीत लो, या कौम इदखुलुल अर्ज अल मुकद्दसा लती कर। बरसों तक जो कौम गुलामी के दौर में जिए उसके अफकार उसके ख्याल जवान नहीं रहते, उसके उलमा उसके फुकहा खुद गुलामी का फलसफा तराशने लगते हैं। उनके बड़े बूढ़े उठे जब मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात कही और उन्हें कहा कि आपने हमेशा हमको मुसीबतों में डाला, मूसा अलैहिस्सलाम से ये कहा। बड़े बूढ़ों ने कहा सिर्फ नौजवान ही उनकी दावत पर लब्बैक कह सके, कुरान करीम कह फमा अमन अली मूसा इल्ला ज़ुर्रियतुन मिन क़ौमिही अला खौफिन मिन फ़िरऔन वमलई। ये मूसा अलैहिस्सलाम पर उठने वाले आगे बढ़कर उनके ऊपर लब्बैक कहने वाले सिर्फ नौजवान थे, इल्ला ज़ुर्रियतुन मिन क़ौमिही। बड़े बूढ़े तो ये डराते रहे कि यूसुफ ने इलामा कतब अल्लाह के आप तो हमें मुसीबत में डालना चाहते हैं, परेशानी में डालना चाहते हैं, और ये कहा कि या मूसा इन्ना लन थुलाहा बदम आदमु फीहा, वहां तो बड़ी जब्बार कौम रहती है, बड़ी सरकश कौम रहती है, हम खुदा की कसम कभी भी उधर कदम नहीं बढ़ाएंगे। आप तो हमारे लिए खानों का इंतजाम करें, खीरा ककड़ी मरगूबात, हम तो मरगूबात चाहते हैं, हम इस कशमकश के लिए कोई कुर्बानी देना नहीं चाहते, आजादी की कीमत नहीं अदा करना चाहते। हर कौम को आजादी की कीमत अदा करना पड़ती है, अपने अफकार अपने नजरियात की आजादी की कीमत वो कोई वो कीमत अदा करना नहीं चाहते थे, बल्कि सिर्फ ये चाहते थे कि हमें तो सिर्फ आरक्षण मिल जाए। इस दौर में जो बात कही जाती है ना आरक्षण, मुराद मुराद जो है, मुराद के नजरिए का इस्लाम कतन खिलाफ है। ये गुलाम कौम की नफसियात होती है, भीख मांगना कि हमें ये दे दीजिए, इसी तरह से तो एक्सपेक्ट करता है निजामे बातिल, यही तो फंदा है उसका। आप उससे मांगते हैं जब भीख हाथ फैलाते हैं तो वो आपको फांस लेता है,
اور اس طرح سے یہ مطالبہ کرنا گویا خود اپنی مغلوبیت اور تسلیم کرنے کے برابر ہوتا ہے اور دوسرے کو عقائد تسلیم کرنے کے برابر ہوتا ہے اس سے کچھ مانگنا. طائروں پر زہر ہے صیاد کے اقبال کا, اپنی منقاروں سے پھندا کس رہے ہیں جال کا. یہ تو اب ایک جال انہیں کا پھیلایا ہوا جال ہوتا ہے جو کسی قوم کو غلام بناتا ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ اور اسلام جو ہے, آگے کی آیات میں آپ وضاحت کے ساتھ اس نظریے کو دیکھیں گے کہ اس نظریے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا کہ صرف آدمی کھیرا ککڑی کے چکر میں جو ہے اپنی اس کشمکش سے منہ موڑ لے جس کا خدا تعالیٰ مطالبہ کر رہا ہے. اللہ تو کہہ رہا ہے کہ او اس ارض مقدس میں شامل, داخل ہو جاؤ. ادخلو, ادخلو کہے کے لیے, کوئی تبلیغی مشن بھیجنے کے لیے نہیں. ادخلو الارض المقدسۃ التي, اس ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ کہے کے لیے, اس لیے تاکہ اسے جیت لو, تاکہ اس پر حکیم و غالب ہو جاؤ. یہی تو مطلب ہے کہ اس میں کوئی تبلیغی مشن بھیج دو. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے یا بنی اسرائیل نے کوئی بھی ارض فلسطین میں تبلیغی مشن نہیں بھیجا تھا, کوئی بھی نہیں بھیجا تھا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ادخل, گھس جاؤ اس کے اندر, ارض المقدسۃ التي, اس ارض فلسطین میں جو تمہارے آبا اجداد کی سرزمین ہے جس میں صدیوں تم نے حکومت کی ہے اور آج تم غلامی کی زندگی بسر کر رہے ہو, یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے. ادخل الارض المقدسۃ التي, اور اس کے لیے جو ہے قربانی, اور یہ کہ کھیرا ککڑی جو ہڈی پھینکی جاتی ہے باطل کی طرف سے, اس کو بس شکریہ واپس کرو. لیکن ہمارے یہاں تو شکریہ جب بھی کی کوئی بوٹی مل جاتی ہے تو شکریہ, شکریہ کے پوسٹر شائع ہوتے ہیں ہمارے یہاں, شکریہ کے پوسٹر شائع ہوتے ہیں. یہ ہماری نفسیات ہے, پوسٹر شائع ہوتے ہیں. ہمارے زعما جو ہے سودا کر لیتے ہیں ملت کا تھوک بھاؤ میں, اور ٹائٹل کبھی اسلام کا, کبھی مسلم پرسنل لا کا, کبھی عشق رسول کا اس پہ لگا دیتے ہیں کروڑوں روپے کا. ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا پچھلے ہفتے جو ڈراما ہوا, کروڑوں روپے کا سودا ہو گیا اور سودے میں آدھے پیسے جو ہے عشق رسول کے نام پہ خرچ کر دیے گئے, اور لوگوں کو عشق رسول کے نام پر بھلا کر کے کیا ہوا, ان پہ جو ہے یوٹیلائزیشن سرٹیفکیٹ دکھا دیا کہ ہمارا اتنا خرچہ ہوا ہے, آدھا بچا لیا, آدھا جیب میں رکھ لیا, سارا جو ہے ڈراما فاش ہو گیا. لوگوں کو جو ہے محبت مصطفیٰ کے نام پر گمراہ کر کے اور اپنی جیبیں بھر لی لوگوں نے کروڑوں کی تعداد میں, لیکن قوم چونکہ مردہ ہے کسی میں احتساب کی صلاحیت نہیں. یہ کیا ڈراما ہے, پرانا کھیل ہمارے درمیان اختلافات برپا کرنے کا پرانا کھیل, اور اختلافات سے فائدہ اٹھا کر کے اپنے تخت کو بچائے رکھنے کا. اور اس کے لیے انہوں نے سوچا کہ کس کے پاس ہڈی پھینکی جائے, کس کے پاس پیسے پھینکے جائیں, اور پیسہ پھینکنے کے بعد جب کافی رقم پہنچا دی گئی تو عشق رسول کا حوالہ. اس پہ کسی کو غصہ نہیں آتا ہے, بات بات پر لوگ ٹھیکیدار تو ہیں عشق رسول کے, اس پہ کسی کو غصہ نہیں آتا ہے کہ عشق رسول کو لوگ کیش کر لیتے ہیں اور اس کے ذریعے کروڑ روپے کما لیتے ہیں اور ملت کو بیوقوف بنا لیتے ہیں اور تھوک بھاؤ میں ملت کے قاتلوں سے فیصلے کر لیتے ہیں, اس پہ کسی کو افسوس نہیں ہوتا. تو یہ تو بادل کی پیدا کی ہوئی نفسیات ہوتی ہے, یاد رکھیں نفسیات ہوتی ہے. اپنے ہاتھ سے پندہ پھندہ کسنا, اپنے ہاتھ سے جو ہے ان کے حضور میں اپنے آپ کو پیش کر دینا, یہ ہوا کرتا ہے. تو یہ ہمارا نہیں ہے دوسروں سے ہم بھیک مانگے, یہ ہمارا نظریہ اور ہمارا طریقہ نہیں ہے. اپنے ہاتھ سے, یعنی اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ خود اپنے ہاتھ سے پیدا کرو. آگے کی آیت میں آئے گا کہ تم خود جہاں سے چاہو اپنے آپ, دوسرے سے کیا مانگنا ہے. اپنے پیدا کی ہوئے سورج سے اجالا مانگو, بھیک مانگی ہوئی کرنوں کا بھروسہ کیا ہے, دوسرے کیا مانگنا ہے. اللہ تعالیٰ خود فرمایا کلو من طیبات ما رزقنا, کلو مما شئتم, جہاں سے تم خود چاہو, کلو منہا حیث شئتم, جہاں سے تم خود چاہو, دوسرے چاہے تھوڑی, دوسروں کی مرضی کے مطابق تھوڑی کھانا ہے. کلو منہا حیث شئتم, جہاں سے تم خود چاہو, تم اپنی مرضی سے وہ ماحول بناؤ کہ تمہاری خواہشات کے مطابق, تمہاری مرضی کے مطابق تم غذائیں پاؤ. یہ نہیں کہ دوسروں کے بھیک کے ٹکڑے جو ہے تم کو مل جائے. کلو منہا حیث شئتم, یہ چیز ہے. تو بنی اسرائیل نے یہ مطالبہ کیا, کسی میں یہ جرت نہیں ہوئی کہ موسیٰ علیہ السلام کی دعوت حق کے اوپر لبیک کہتا. اتنے ٹوٹ چکے تھے برسوں کی غلامی سے کہ سمجھتے تھے کہ یہ سب تشدد کی باتیں ہو رہی ہیں, فساد کی باتیں ہو رہی ہیں, قوم کی بربادی کی باتیں ہو رہی ہیں, اتنا ٹوٹ چکے تھے. تو یہ نفسیاتی بات ہے, ایسا ہوتا ہے. چنانچہ بڑے بوڑھوں نے کہہ دیا کہ انا لنت قلحا, آپ جائیے موسیٰ علیہ السلام, ہنا ہا انا قائد قاتلا انتا ربو کا فقاتلا, آپ جائیے, آپ کا پروردگار جائیے, آپ لوگ چلیے, جو ہم آپ کے ہمارے نئے خواہشات آپ کے ساتھ ہیں, بیسٹ وشیز, آپ جائیے لڑیے, ہم بھی دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, جسے آج بھی کہہ دیتے ہیں جب کبھی ملت کی زندہ کرنے کی بات کہی جائے. بہت سے ایسے ارباب جو بہت دستار ہیں جو کہتے ہیں ہاں ہاں آپ کیجیے, ہمیں تصدیق اور اس میں مصروف رہنے دیجیے, کیا ہے بھائی, آپ بہت بڑے مجاہدین ہیں, آپ کیجیے, آپ کیجیے. بالکل وہی جملہ ہے, وہی جملہ ہے, انت ربو کا فقاتلا انہا ہونا قائدون, ہم تو دیکھ رہے ہیں, تماشا دیکھیں گے, ہم تو تماشبین. قال رجلان من الذين يخافون انما الله عليهم يدخلوا عليهم الباب, صرف دو آدمی اس ملت میں کھڑے ہوئے جنہوں نے کہا کہ اے قوم اذا دخلتموه فانكم غالبون, تم کوشش تو کرو آگے بڑھنے کی, اذا دخلتموه جب تم داخل ہونے کی کوشش کرو گے, فانتم غالبون, تو غلبہ تم کو مل جائے گا. گویا کہ اقدام جو لوگ کرتے ہیں غلبہ ان کا مقدر ہوتا ہے,
और जो इकदाम ही नहीं करना चाहते, जो रिस्क ही नहीं लेना चाहते, उनको कोई गलबा खुदा दिया नहीं करता। जो फैसले जो सिर्फ जो है मसालहत के फैसले तराशा करते हैं, वो सिर्फ फलसफे तराशने में रह जाते हैं। और वो कौमें जो आगे बढ़कर इस बात की जुरत करती हैं कि अपने दावों को जुरत के साथ पेश कर सकें दुनिया के सामने, उन्हीं कौमों को अल्लाह ताला नुसरत और फतह से सरफराज फरमाता है। इज़ा दखलतुमूह फइन्नकुम ग़ालिबून, ये उन्होंने कहा। और इन दो अफराद का तज़किरा कुरान करीम में मौजूद है बाकायदा। क्यों इतनी खुसूसियत है, इन दो अफराद का जिक्र क्यों किया गया है? यूशा इब्ने नून और गालिब है, ये इनका तज़किरा कुरान करीम इतनी खुसूसियत के साथ क्यों कर रहा है? ये बताने के लिए कि एक मुर्दा कौम के अंदर जो बिल्कुल टूट चुकी हो, अगर फिर भी ऐसे जौहर काबिल मौजूद रहते हैं जो कलमा हक कहने की जरूरत रखते हो, तो वो इस काबिल होते हैं कि तारीख में याद रखे जाए, वो इस काबिल होते हैं। इसलिए कुरान करीम ने उनका तज़किरा बाकायदा कुरान करीम में महफूज रखा। उन दो अफराद का ये मकूला कुरान करीम में रिकॉर्ड रखा गया कि ये उस गुलाम कौम के दो आजाद फिक्र अफराद का मकूला है जो कोयलों के ढेर में हीरों की तरह चमक रहे, और कुरान करीम ने उनकी फिक्रे कयामत तक के लिए महफूज रखी अपनी किताब, और कहा कि दाखल तुम हो फैनकुम गालिबून। तो ये सारी बात है ट्रेनिंग की। हकीकत में एक खाने पर उनको इसरार कराना, मैंने आपको बताया कि तालूत इस बात की पाबंदी लगा रहे हैं कि हम तुमको पानी नहीं पीने देंगे नहर में, हालांकि बहती हुई नहर है, पानी सिर्फ घूंट भर पीने देंगे, दो घूंट पीने देंगे, ताकि तुम्हें ये ताकत और सलाहियत पैदा हो मुश्किल हालात में जीने की, और ताकि तुम हर तरह के हालात को फेस करना सीख जाओ। इसलिए मुब्तली को मिनार, अल्लाह तुम्हें आजमाएगा पानी के जरिए। तो इब्तिला है, ये आजमाइश है, ये ट्रेनिंग है, अल्लाह ताला जो है सहसनाई में कर रहा है। लेकिन जब वो मुतालबे कर रहे हैं खीरे ककड़ी के और मूसा अलैहिस्सलाम की दावत हक को रद्द कर रहे हैं, तो वहां पर जो है वो तकरीर करते हैं, तौरात में मौजूद है वो। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, मेरी कौम, ऐ मेरे अल्लाह, ये मेरी कौम तो मुझको इस सहरा में धोखा दे रही है, ये मेरी कौम तो इस सहरा में मुझको धोखा दे रही है। मैं इनसे इकदाम की बात करता हूँ, ये खीरा ककड़ी मांगते हैं, ये मरगूबात मांगते हैं, ये लज्जात मांगते हैं, ये मिल जाए वो मिल जाए, इस तरह की बात कर रहे हैं। ये कौम, इस कौम में अपने मिशन के लिए आगे बढ़ने का हौसला मौजूद नहीं है, अल्लाह खुदा ताला से शिकायत करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है, फइन्नहा मुहर्रमतुन अलैहिम अरबईन सना, अब ये फतह इनके लिए 40 साल तक के लिए मुखर की जाती है। इस गुलाम कौम को जिसके अंदर कलमा हक कहने की भी जरूरत नहीं है, इसका हक नहीं है कि इसको फतुहात से सरफराज किया जाए। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि 40 बरस तक ये कौम इसी तरह भटकती रही, यती हुना फिल अर्ज, फला तअसर अल-क़ौम अल-फासिकीन, ऐ मूसा इसको कोई अफसोस न करना। गुलाम कौम में पले हुए बूढ़े जब मर जाएंगे तो इनकी कोख से पैदा होने वाली जवान नस्ल ही फिर हालात को पलटेगी। 40 साल इंतजार करो ताकि एक बूढ़ा भी बाकी न रहे जो गुलामी के हालात में जिए। 40 साल इंतजार करो, इनकी कोख से पैदा होने वाली जवान नस्ल हालात को तब्दील करेगी। भाई नहुम रहमतुन अलैहिम अरबईन सना यतीहुना फिल अर्ज फला तअसर अल-क़ौम अल-फासिकीन, ऐ मूसा फतह इनके लिए मुखर की जाती है 40 बरस के लिए, भटकते रहेंगे इसी तरह सहरा में, इस सहरा में तुम इनके हालात पर कोई अफसोस मत करना। ऐसे ही होते हैं इस तरह के फासिकीन, खुदा के कहना न मानने वाले, उन पर इस तरह से अल्लाह ताला जो है महरूम कर लिया करता है अपनी निगाह इनायत से। तो ये पूरी दास्तान है जो कि यानी कुरान करीम में तफसील के साथ बयान की गई है, और यहां पर अल्लाह ताला जो है उस बनी इसराइल उसके किरदार को पेश कर रहा है। वही रहम उसको नुहादिल करिया, और जब मूसा इस्लाम ने कहा बस जाओ इस बस्ती में, घुस जाओ इस बस्ती में, वकुलू मिनहा हैसु शितुम, फिर खाना इसमें से जहां से तुम्हारा दिल चाहे। आज मुझसे खीरा ककड़ी मांग रहे हो सहरा सनाई में, गुलाम माहौल के पले हुए लोगों, जब तुम इस मुल्क पर कब्जा कर लोगे, घुस जाओगे इसमें, तो जहां से तुम्हारी मर्जी होगी खुद ही खाओ। कुलू मिनहा हैसु शितुम, जहां से तुम्हारी मर्जी होगी, जहां से तुम्हारा दिल चाहेगा, फिर दूसरों की मर्जी से नहीं अपनी मर्जी से खाओ। कुलू मिनहा हैसु शितुम, जहां से तुम्हारी अपनी मर्जी चाहेगी वहां से खाओ। तो अल्लाह तबारक व तआला जो है गोया के इनाम के तौर पर जिक्र फरमा रहा है इस बात को कि अपनी तुम्हारी हालात तुम्हारी मर्जी के ताबे होंगे, ये खुदा का इनाम है। वो तंजीम जो अल्लाह ने फरमाई 12 खानदानों में, उसको भी बतौर एहसान फरमा रहा है। तंजीम कौम की और मुश्किल हालात में रखना, ये भी अल्लाह का इनाम था। और ये जो फरमा रहा है कि तुम्हारे हाथ में खुद ताकत होगी, तुम चाहोगे तो किसी से भीख में सूरज नहीं मांगना पड़ेगा, अपनी करनों से उजाला लोगे, इसको भी अल्लाह ताला अपना एहसान फरमा रहा है। कुलू मिनहा हैसु शितुम, ये खुदा का एहसान है, जिससे साफ जाहिर है मिल्लत जो है कभी भी अपनी तहरीक से अलग नहीं हुआ करती है। ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है, इसको आप समझें। किसी भी कौम को कमजोर करना उसके दीन को कमजोर करना है, ये तो फिरौन की स्ट्रेटजी कुरान करीम बयान कर रहा है। फस्तखफ कौमहु फाताऊ, बनी इसराइल को कमजोर करके तोड़ कर रख दिया था फिरौन ने। यस्तज़ईफु ताइफतन मिनहुम, कमजोर कर रहा था वो बनी इसराइल को। फस्तखफ कौमहु, हल्का बना दिया था उसने बनी इसराइल।
فَأَطَاعُوا، لہٰذا وہ اس کی اطاعت کرنے لگے تھے۔ قرآن کریم کے الفاظ کی شہادت ہے، جب کوئی قوم کمزور ہو جاتی ہے اور ہلکی ہو جاتی ہے تو وہ دوسروں کی اطاعت کرنے لگتی ہے، یہ قرآن کریم کہہ رہا ہے۔ فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوا، صراحت کے ساتھ کہہ رہا ہے، کیونکہ فرعون نے کمزور کر دیا تھا بنی اسرائیل کو لہٰذا وہ اس کی اطاعت کرنے لگے تھے۔ معلوم ہوا کہ جب کوئی قوم کمزور ہو جاتی ہے تو وہ دوسروں کی اطاعت کرنے لگتی ہے، لہٰذا قوم کو مضبوط کرنا ضروری ہے تاکہ وہ دوسروں کی اطاعت نہ کرے۔ اور اس لیے جو دعوت دینے والی قوم ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بنی اسرائیل پر خود فرمایا احسان جتاتے ہوئے اللہ نے، وَإِسْقَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اے میری قوم اللہ کا یہ احسان یاد کرو، اذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا، کہ خدا نے تمہارے اندر نبی بھی پیدا کیے، خدا نے تمہارے اندر بادشاہ بھی پیدا کیے، نبیوں نے تم کو جو ہے راہ ہدایت دکھائی، بادشاہوں نے تمہیں جو ہے اقتدار اور غلبے کی راہ دکھائی، تمہارے ہاتھ میں بادشاہی دی، اس کو اللہ تعالیٰ احسان فرما رہا ہے، بادشاہی کا دینا خدا کا احسان ہے، یہ خدا کا احسان ہے۔ معلوم ہوا کہ جو قوم دائی ہوتی ہے، مقام دعوت میں ہوتی ہے، اس کا غلبے کے مقام میں ہونا ضروری ہے، ملوک ہونا ضروری ہے، اس میں چیترے بدن پر لگ رہے ہیں، بھی کپیالہ ہاتھ میں ہے، دنیا کو امامت عالم کی دعوت دے رہے ہیں، دنیا کی قیادت کی بات کر رہے ہیں، بھوکا پیٹ قوم کبھی دنیا کو اعلیٰ پیغام نہیں دے سکتی ہے، وہ تو ہمیشہ اوپر سے گرنے والی ہڈی کا انتظار کرتی ہے کہ کب گرتی ہے، وہ کی قوم جو ہے ہڈیوں کا انتظار کرتی ہے چچوڑنے کے لیے، وہ دنیا کو مشن نہیں دے سکتی، کوئی مشن نہیں دے سکتی ہے۔ لوگ بڑی فصاحت و بلاغت کے ساتھ یہ فلسفہ بیان کرتے ہیں کہ مسلمانوں کو تو مننے دو، کوئی بات نہیں ہے، اسلام ایسے غالب ہو جائے گا، مسلمانوں کو جو ہے بائیکاٹ ہر چیز سے کروا دو، ہر چیز سے بائیکاٹ کرا دو، ایک کمزور قوم بنا دو، مسلمانوں کے لیے مطالبات کے لیے بولنا، اٹھنا، ان کو مضبوط کرنا، ان کو منظم کرنا، متحد کرنا۔ قرآن کریم تو خود اتحاد کو اللہ کا احسان بتا رہا ہے۔ وَقَطَّعْنَاهُمْ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا، تنظیم کر دی تھی بنی اسرائیل کی ہم نے، اس کو احسان بتا رہا ہے۔ اور یہ کہ کلوا من طیبات ما رزقناکم، جہاں سے تمہارا دل چاہو کھاؤ، ایسے حالات کے حالات تمہارے تابع ہوں، تم کسی کی مرضی کے تابع نہیں ہو، اپنی مرضی سے جہاں سے چاہو کھاؤ، اس کو اللہ تعالیٰ اپنا احسان بتا رہا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ قوموں کا غلبے کے عالم میں ہونا یہ خدا کا احسان ہوتا ہے، ملوکن، اور وہی قومیں جن کے ہاتھ مضبوط ہوں وہی جھنڈے بھی اٹھا سکتی ہیں، کمزور ہاتھ سے کیا جھنڈے اٹھائے جائیں گے، ہاتھ کمزور ہیں، کون جھنڈا اٹھائے گی، کون دنیا کو دعوت دے گی۔ ایک قوم کو اتحاد پیدا کرنا، اس کے اندر علم، اس کے اندر تعلیم، اس میں معاشی اعتبار سے مضبوطی، مقصد سے استحکام، اس کو اپنے مقصد کا شعور، اس کی فکر کو بنانا، یہ کام ضروری کام ہے، کبھی بھی ملت کو اسلام سے الگ نہیں کیا جا سکتا کسی طرح سے، حساب ملت الگ چیز ہے، اسلام الگ چیز ہے، یہ کوئی چیز نہیں، لوگ الگ الگ کرتے ہیں دونوں چیزوں کو، قرآن کریم اس نظریے کو تسلیم نہیں کرتا۔ جیسے صراحت کے ساتھ آپ قرآن کریم کی آیت میں دیکھ رہے ہیں، کمزور قومیں اطاعت کرتی ہیں، فاستخف قومه فاطاعوه، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم خود اپنے آپ جہاں سے چاہو گے، وقولوا حطت، اور جب تم اس میں داخل ہونا اس ملک میں تو یہ کہتے ہوئے جانا، حطت معافی ہے، معافی ہے، حتتن عربی میں جو ہے توئے توئے کا مادہ جو ہے کسی سے کوئی بوجھ ہٹا دینا، کسی کو معاف کر دینا، اس کے معنی آتے ہیں۔ تفاسیر میں اس کے جو معنی لکھے ہیں وہ یہ کہ اللہ سے معافی مانگتے ہوئے جانا، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے جانا، وقول حتتن، کہنا کہ معافی ہے، معافی ہے، حتتن۔ لیکن میں نے ترجمہ کیا ہے کہ یہ کہتے ہوئے جانا کہ معاف ہے، معاف ہے، معافی ہے، معافی ہے، اے اللہ میں معاف کر دے، یہ نہیں بلکہ معافی ہے، یعنی جب تم حالت اقتدار میں آؤ تو تمہارا رویہ ظلم اور سرکشی کا نہیں ہونا چاہیے، بندگان خدا کے ساتھ معافی اور سلوک کا ہونا چاہیے، جب تم اس ملک میں داخل ہو تو یہ کہتے جانا کہ معافی ہے۔ چونکہ یوں الفاظ نہیں ہے کہ خدا سے معافی مانگتے ہوئے جانا، بلکہ قولو حتتن، حتتن معافی ہے، معافی ہے، سب کو معافی ہے، جیسے ہمارے حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم جب فتح مکہ کے موقع پر تشریف لا رہے ہیں مکے میں تو آپ کیا کہتے ہوئے آ رہے ہیں مکے، الیوم یوم المرحمہ، آج مہربانی کا دن ہے، آج کسی سے انتقام نہیں لیا جائے گا۔ اس موقع کی کیا تصویر ہے، جب حضور تشریف لا رہے ہیں فاتح کی حیثیت سے تو گردن کوئی غرور کے مارے نعوذ باللہ من ذلک نہیں اکڑی ہوئی ہے، بلکہ آپ کا سر مبارک جو ہے جھکا ہوا ہے، اور آپ کوہان کے اوپر آپ کا سر لگ رہا ہے اونٹ کے، اور حضرت اسامہ جو کہ بیٹے ہیں جناب زید کے، یعنی غلام زادے ہیں ایک معنی کر، وہ آگے بیٹھے ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں کہ الحمدللہ ہے وحدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ، ساری تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے کی مدد کی اور تمام لشکروں کو بھگا دیا، اکیلے ہی اس نے،
और फिर आप फरमा रहे हैं कि यौम यौम मुल्हमा, साद इब्न उबादा कहते हैं यौम यौम मुल्हमा, आज इंतकाम का दिन है, तो आप फरमाते हैं नहीं साद, आज तो मेहरबानी का दिन है, आज किसी से कोई इंतकाम नहीं लिया जाएगा। यह है इस्लाम की शान। इस्लाम जुल्म और जोर के साथ और जबर के साथ कब्जा नहीं करना चाहता है। एक बात मैं अर्ज करूं कि जो माना मैंने किए हैं ये कदीम मुफस्सिरीन के यहां मिलते हैं, ये मेरी आदत है वैसे तो कुरान करीम के हर आयत के सिलसिले में, मैं मेरी अपनी एक स्टडी है, एक मुताला है, लेकिन मैं कभी भी जब आवाम के दरमियान कोई बात कहता हूँ कुरान करीम की आयत की किसी तशरीह में, तो इस बात को लाजिमन महफूज रखता हूँ कि जो बात मैं कहूँ वो कदीम मुफस्सिरीन में से किसी न किसी ने जरूर कही हो, यानी मेरी अपनी बात ना हो, सिर्फ इस बात को मैं लाजिमन महफूज रखता हूँ। लिहाजा ये कौल कि यहाँ तदन का मतलब यह है कि बंदगान खुदा को माफी है, ये कदीम मुफस्सिरीन ने भी नकल किया है। इसकी माना यह है कि माफी है, यानी बंदगान खुदा को माफी है, हम किसी से कोई इंतकाम नहीं लेंगे, किसी पर कोई जुल्म नहीं करेंगे, किसी पर कोई जबर नहीं करेंगे। इस शान के साथ जाना, सर झुकाए हुए जाना, गर्दन अकड़ा कर बच जाना। तुम्हारी फतह और तुम्हारी शिकस्त सब कुछ अल्लाह के हाथ में, अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला ही अता फरमाता है, हमारा उसमें कोई रोल नहीं है। लिहाजा बंदगान खुदा के साथ मेहरबानी और शफकत इस्लाम के लिए, तो इस्लाम की तो एक मजहब रहमत और शफकत है, और वो हकीकत में जो कभी मजबूर होकर तलवार भी उठाता है तो वो भी बंदगान खुदा के लिए दर हकीकत रहमत ही होती है। वो जोर को और जुल्म को मिटाने के लिए होती है, वो बंदगान खुदा को इंसाफ देने के लिए होती है, वो उनमें ऊंच नीच की तफरीक मिटाने के लिए होती है, वो उनकी गुलामियां खत्म करके खुदाए वाहिद के आस्ताने पर सजदेज करने के लिए होती है, वो रहमत होती है, वो मोहब्बत होती है इंसान के साथ, इंतकाम और नफरत नहीं होती। लिहाजा अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब तुम्हें अल्लाह ताला ये मौका अता फरमाए कि तुम स्याह सफेद के मालिक हो जाओ, तो बंदगान खुदा के साथ मेहरबानी और सुलूक का रवैया होना चाहिए। वकुलू हिततुन नगफिर लकुम खताया, सनजीदुल मुहसिनीन, हम तुम्हारी सारी लग्जिशें जो आज तक हुई, वो सारी गुलामी के मुजाहरे जो तुमने आज तक किए, सबको हम माफ कर देंगे, और हम तो मुहसिनीन को मजीद दिया करते हैं, उनके कामों के दोहरे नतीज निकला करते हैं, बहुत ज्यादा दिया करते हैं, जो उनका हक होता है उससे भी ज्यादा देते हैं। वह सनजीदुल मुहसिनीन फबदल लदीन ज़लमू मिनहुम क़ौलन गैर लदी क़ील लहुम, लेकिन उन जालिमों ने बदल दिया वो बात जो अल्लाह ने उनको कही थी। फबदल लदीन ज़लमू मिनहुम क़ौलन गैर लदी क़ील लहुम, उसको फॉलो नहीं किया उस बात को, उस हुक्म को तस्लीम नहीं किया, तो अल्लाह ने उनके ऊपर रिज़्ज़ नाज़िल किया, खुदा ने उनके ऊपर सरज़निश नाज़िल की। मैंने आपको बताया ये उनको तबाह बर्बाद करने के लिए नहीं थी, वरना कौम बनी इसराइल जब भी खत्म हो जाती उसका नामो निशान बनने में न रहता, लेकिन अल्लाह ने उनको अर्ज़ फ़िलिस्तीन वापस किया। सरज़निश का मतलब यह है कि उन पर अजाब इस तरह से नहीं आया कि वो तहतीक कर दिए गए, बिल्कुल तहोबाला कर दिए गए, बल्कि उनके ऊपर फिटकार पड़ी, उन पर अजाब आए, ताउन आए, इस तरह के जो इतनी मुनबिहात आए, उनके ऊपर तंबीह देने वाली चीजें आई, तो ये अपने खुदा की जो मुस्लिम और मोमिन कौमें हैं उन पर मुनबिहात आते हैं, खुदा की तरफ से सरज़निश आती है, जैसे हम अपने बच्चे की तरबियत करते हैं ताकि वो सिराते मुस्तकीम पर आ जाए, और खुदा के जो नाफरमान मुनकिरीन हैं उन पर खुदा के अजाब आया करते हैं, ये फर्क है, इसको महफूज रखें। तो बिमा कानू यज़लिमून, चूंकि उन्होंने अपनी जान पर जुल्म किया, अपने ऊपर ज्यादती की, बिमा कानू यफरून नहीं है, अल्लाह से इनकार नहीं किया, अल्लाह पर तो ईमान लाने वाले थे, लेकिन जो चीज उनके हक में बेहतर थी उससे उन्होंने खुद रूगर्दानी की, तो उसके नतीजे उनको भुगतना पड़े। बिमा कानू यज़लिमून, चूंकि उन्होंने खुद उस चीज से रूगर्दानी की जो उनके हक में बेहतर थी। तो ये पूरा एक प्रोग्राम अल्लाह ताला दे रहा है और पूरा एक बता रहा है कि ये सब कुछ बनी सकता है, साथ जो हालात पेश आए, जिंदा कौमों का रवैया क्या होना चाहिए, एक मार्ग है को बातिल में, क्या उनकी नसीहत होनी चाहिए, क्या उनका लबो लहजा होना चाहिए, ये पूरी एक कहानी है। और इसके बाद में उनके उलमा और फुकहा ने क्या रवैया अख्तियार किया, तावीलात का कैसे कैसे सहारा लिया, कैसे कैसे उनको गुमराह किया, कैसे हीलों का और बहानों की आड़ ली, और किस तरह से सारी चीजों को मुकद्दस बना दिया, वही गुलामी को उनकी नजर में मुकद्दस बना के दिखाया, उसकी पूरी दास्तान आगे की आयत में आ रही। बस अलहुमन القريه التي كانت حاضرة البحر, इसको इंशाल्लाह अगले हफ्ते में तफसील से आपको सामने बयान करूं। इस दस के बारे में अगर कोई सवाल है तो आप फरमाए। हर एतबार से, मतलब माशी, फिक्री, तहजीबी, ये मैंने एक बार पहले भी आज किया था कि जब तक हम अपने मिशन का शूर नहीं रखते, उस वक्त अगर हम मजबूत होते हैं तो वो मजबूती हमारे मिशन के काम नहीं आती। तालीम याफ्ता हम हो जाएं, लेकिन हमें ये मालूम ना हो कि हम एक मुसलमान हैं, तो हम सिर्फ एक तालीम याफ्ता का इजाफा करते हैं, हम एक मुसलमान तालीम याफ्ता का इजाफा नहीं करते।
डॉक्टर हैं, इंजीनियर्स हैं, बहुत से हैं और भी हैं। हम भी एक डॉक्टर इंजीनियर हो जाएं तो हमने क्या फायदा मिल्लत को पहुंचाया। तादाद में इजाफा किया, पहले मुसलमान होना हमारा और हमारी सलाहियतों का हमारी मिल्लत के काम आना, हमारी मिशन के काम आना, ये शऊर, ये फिक्री तरबियत, ये बहुत जरूरी है। इसी पर मुनहसर है, जो फर्क हमारे और दूसरों के दरमियान है वो यही कि दूसरे लोग सिर्फ इसको मिशन से अलग करके बात करते हैं, मुसलमान तालीम हासिल कर लें क्या फायदा होता है, दिल बदल जाते हैं तालीम बदल जाने से। हमारे बच्चे जाते हैं, हम दस गांवों में तो हमारे बच्चे होते हैं, निकल के आते हैं तो हमारे खादिम नहीं औरों के खादिम होते हैं, हमें क्या मिला? तो हमारे यहां से निकल गए, पढ़कर आए, उनका इल्म, उनका जहन दूसरों के काम आया, दूसरों को उन्होंने जो है फायदा पहुंचाया, हमसे हमें क्या फायदा हुआ? कोई फायदा नहीं हुआ। जब तक उसके दिल को हम मुसलमान ना बनाए ताकि उसकी तालीम, उसके उलूम फ़ुनून, हमारी मिल्लत, हमारे दीन के काम आए, तब तक बेकार है। वो हमारा मजबूत होना नहीं है, वो तो मुसलमान का मजबूत होना नहीं है, मेरा मतलब है मुसलमानों का, मिल्लत इस्लामिया का मजबूत होना। और मिल्लत इस्लामिया का मजबूत होने का मतलब यह है कि पहले वो मिल्लत इस्लामिया तो हो, पहले मिल्लत इस्लामिया तो हो, तभी तो वो मजबूत होगी। खाली मजबूत होना थोड़ी कह रहा हूँ कि खाली मजबूत हो जाए, हम बहैसियत मुसलमान पहले मुसलमान हो, उसके बाद फिर हम दुनिया के तमाम उलूम फ़ुनून, जो कि हमारे हुज़ूर ने इरशाद फरमाया अल-हिकमत ज़ालतुल मोमिन, इल्म और फन मुसलमान की खोई हुई मीरास है। दुनिया में जहां कहेंगे सोने से लिखने काबिल हैं ये अल्फाज, हर तालीम गाह पे लिख देने चाहिए। हालिम ने इसका तर्जुमा किया है, तुम हिकमत को एक गुमशुदा लाल समझो, जहां पाओ अपना उसे माल समझो। आपने शायद फरमाया उत्लुबुल इल्म वल कुरान बिस्सीन, चीन के अंदर भी अगर इल्म मिलता हो तो वहां जाओ। और मैं आपसे पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि ज़ाहिर का इल्म का मतलब यहां सिर्फ इल्म-ए-दीन नहीं है। बड़ा मजाक उड़ा है एक साहब ने, मदरसे का रिसाला निकलता है मजहबी, किसी ने बेचारे ने कह दिया था कि इल्म से मुराद यहाँ इल्म दीन नहीं है, तो मौलाना ने बड़ा मजाक उड़ा है दारिया में उसका। अब मैं कह रहा हूँ हाँ बिल्कुल नहीं है, इल्म दीन मुराद नहीं, इल्म, इल्म कायनात, इल्म खिलाफत, आप कायनात को चलाना है। चीन के अंदर कौन सी कोई मजहबी दरगाह खुली हुई थी क्या? चीन में कोई दारुल उलूम देवबंद खुला हुआ था क्या, या कोई मदर इस्लाम बरी शरीफ खुला हुआ था वहां पर? फिर चीन जाने के हुजूर क्यों कह रहे हैं? चीन जाने की बात इसलिए कह रहे हैं कि चीन उस वक्त उलूम फनून का मरकज था दुनिया की, तो आप फरमा रहे हैं, तो लफ्ज चीन खुद इस बात पे इशारा है कि उलूम कायनात मुसलमान हासिल करेंगे। हम बहसियत मुसलमान के अल्लाह की इबादत करते हैं और बहसियत खलीफतुल्लाह फिल अर्ध के हमारे लिए जरूरी है कि हम दुनिया के उलूम सीखें, तो ये चीज है। लेकिन मुसलमान होते हुए ये जरूरी है कि हमें सबसे पहले इस बात का एहसास हो कि हम अल्लाह के फरमान बरदार हैं और उसके मुती और मुनकाद हैं, इस बात का हमें एहसास होना चाहिए। हमारी फिक्र ज़हन तरबियत जरूरी है उससे पहले, और वही काम है जो हम इस कुरान करीम के दर्स के जरिए कर रहे हैं। दिलों में जो जज्बा ईमानी का चिराग चलाना यही काम है। बुनियादी तौर से कुरान से बेहतर उसके लिए कोई किताब नहीं है। कुरान जो है तब्दीली की बड़ी जबरदस्त सलाहियत रखता है और किरदार में तब्दीली लाता है, तो वही काम हम इस तरह से कर रहे हैं कुरान करीम के जरिए से, और इस काम को बड़े पैमाने पर होना चाहिए। हमने तो सिर्फ राह दिखाई, इसको बड़े पैमाने पर होना चाहिए। अल्लाह ताला जो है मुसलमानों को धर्म तवज्जो फरमाए कि इस किताब को बुनियाद बनाए अपनी निशात आसानी आए। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا توفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين